आकलन कराई अंतर्वासी भयभीत अवस्था अच्छी आम जो जगह अच्छे परिवार लगी देखिए सची जो अच्छी बात्या आश्रय लोक मैंने सुरक्षित अवस्था रही प्रशासन पक्ष जोरदार प्रयास जारी रही जमीक जीरो कार्य जो मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक जीरो कार्य ग्रहण करते जीरो कार्य जमी हो पार जड़े बात्यार कौन प्रकार आंशिक क्षति न कर पारे अंपटे जब देखा गए जो पवन बेग जो अनुसार बढ़िबार लगी से अनुसार बर्तमान विभिन्न जगह घर मानक गछ पड़ी घर क्षतिग्रस्त होती देखा गले जब क्षतिग्रस्त होती विशेषकर जो वर्षा प्रबल वर्षा होता रास्तार पानी जमी रही जहाँफल जावासा बाटघाट सृष्टि कर प्रशासन पक्ष सब प्रकार व्यवस्था कर निहाती तो वर्तमान परिस्थिति में सबू लोक सचेतन तो बात्या आश्रयस्थल को समस्ते जा सारी जो प्रबल वर्षा होची तलिया अंचल में कहीं रही जाई नांती तो जेहेतु पानी हम और आहरी अधिक पवन बेग बढ़ निश्चित पवन बेग निश्चित बढ़े सूचना मिली बर्तमान जो पवन बेग हो निश्चित रूपे गोटे विपज्जनक सृष्टि कर जना पड़ी तलिया अंचल वर्तमान रही जीर्ण तलिया अंचल बाहन तलिया अंचल पवन बेग बढ़िबार लगी जो पवन देती पवन गछ गुड़िक बढ़ी रास्ता विभिन्न जगह रास्ता अवरोध रही गछ पड़े रास्ता रही जेहेतु वर्षा प्रबल लगी रही से अंडर टीम की ओडा टीम घटनास्थल लोक सुधा पहुंची पार ना बर्तमान रास्ता संपूर्ण रूप अवरोध होती वर्षार परिमाण बढ़िबार लगी निहाती प्रशासन तरफ सबू व्यवस्था करा लोकों को सतर्क करा प्रशासन लगातार नजर रखी तो सोरो अंचल रे एमिति को जगह रही जो असुरक्षित भाव लोक रही था तल अंचल थाए पानी बसबार संभावना थाए तपदन एमती को एरिया अच्छी केते लोक प्रायतः सेमती रही था विशेषकर गत काली प्रशासन तरफ प्राय 8000 ऊर्ध्व लोक को 49 बाहन ब्लक जब आम कहना 49 अस्थायी बाध्य आश्रय लोक मैंने रही 8000 अधिक लोक मान निरापद स्थान हरापुर अनंतपुर रोड और बाहनगा अंचल गोपालपुर अंचल लोक मान निरापद स्थान में भर्ती कराई विभिन्न प्रकार खाद्य दिखाई गोटे अंपटे देखा गले कोविड कटका संपूर्ण रूप मानिया प्रशासन तरफ कहुई समस्त सरकार तरफ समस्त व्यवस्था जो नोडाल अफिसर मैंने अच्छे से प्रति मुहूर्त यार तदारख करुँच सुरक्षित भाव लोक रही पारे जमी कोविड कटका लोक मैंने मानिकी चलिए जमी या कौन संक्रमण जो आशंका न था विशेषकर पटन बढ़ी विशेषकर सहसापुर बोर्ड अनंतपुर सर बाहनगा गोपालपुर अंचल बेसी क्षयक्षति होगा आकलन कर